ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਪਠਾਨਕੋਟ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਹਾਈਵੇ ਤੇ ਖੜੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਅਜੀਹਾ ਜੰਗਲ ਦਿਖਾਉਣ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੋ ਇੱਕ ਰਾਤ ਵਿੱਚ ਬਣ ਕੇ ਤਿਆਰ ਹੋਇਆ ਹੈ। 28 ਏਕੜ ਵਿੱਚ ਫੈਲਿਆ ਇਹ ਚਮਤਕਾਰੀ ਜੰਗਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੌਸਮ ਤੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵਿਪਰੀਤ ਹੈ। ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਜੰਗਲ ਦੇ ਲੱਕੜ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਰਤਨ ਦੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਅਜੀਹਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਘਟਨਾ ਜ਼ਰੂਰ ਵਾਪਰਦੀ ਹੈ। ਤੋਂ ਜੇ ਚੜਪੰਦਾ ਜੀ ਜਹਾਂ ਪੰਜਾਬ ਖੇਤਰ ਮੇ ਪਹੁੰਚੇ ਤਾਂ ਇਸ ਧਰਤੀ ਪਰ ਜਮੂਨ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਾਧਨਾ ਕੇ ਲਈ ਜਗਾ ਢੂੰਡੀ ਤੋਂ ਸਾਧਨਾ ਕੇ ਲਈ ਮੈਦਾਨ ਥੇ ਇੱਕਦਮ ਜਹ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। तो बाबा जी की यहाँ अपने धुनी लगा के बैठ जाते हैं जो धुना आज भी यहाँ चेतना है उनके हाथ का लगा हुआ अखंड धुआं चलता है तो जिनके जो खेत के मालक थे वो तो खेत के मालक देख देखने लगे कि हमारे खेत में कोई शांति तब करने बैठा वो नाश्ते लोग किसान लोग जो जिमीदार जहाँ रहते थे वो बाबा के पास आए वो कहने लगे बाबा जी है हमारा खेत सोच दो तो आप किसकी की इजाजत से यहाँ धुआं लगा के बैठ के हो कल को जहाँ कब्जा कर लोगे तो बाबा समाधि में इतने लीन थे भजन में इतने लीन थे कि उनको बाहर की दुनिया का कोई चेतन नहीं था कोई ध्यान नहीं था तो वो लोग किसान जो जिमेंदार लिखने लगे कि बाबा पखंड कर रहा हैं पाँच सात दस बार कहने पर भी बाबा नहीं उठ गया नाथ जी तो क्रोध में आके बाबा के ऊपर उन्होंने सुहागा चढ़ा दिया बैल में सुहागा चढ़ा दी जब जहाँ सुहागा चढ़ा दिया तो बाबा की समाधि टूटी तो श्री बाबा चढ़पणा आई ने अपनी फिर रात बारह बजे जब बजे रात बारह बजे करीब उन्होंने योग माया से अपनी तप बल से हिमाचल से यहाँ हवा पवन व्यवस्थित जंगल इकट्ठा करना शुरू किया करीब चार बजे तक बाबा जी अपना हवा के मार्ग से माध्यम से ये वन एकत्र करते रहे तो या सुबह प्रातःकाल हुई तो जो आसपास गांव के जो लोग थे तो सुबह जब बाहर खेतों को निकले या कार्यक्रम अपने काम को निकले तो अगर चाणक्य किसी को, कोई वक्त को ऐसे अचानक अपना आसमान को तो देखा आसमान के ऊपर तो ये वृक्ष हवा में उड़ते आ रहे थे नब्बे नब्बे फीट के सौ सौ फुट के जो वृक्ष जड़ समेत तो उखड़ के आ रहे थे कहाँ जा रहे ये देखते हरान रहे गए वो लोग ऐसे फिर खड़बड़ी मच गई दवाई मच गई फिर देखो लोगों ये दरख उड़ते आ रहे हवा कोई आंधी नहीं कोई तूफान नहीं कोई पवन रूप से आ रहे हैं तो बीच में ही कोई जंगली जानवर कई तरह के और बेल पौधे लता कई जड़ी बूटियाँ कई तरह के वृक्ष जिनका आज तक इनका कोई बता नहीं सका कि कौन से क्वालिटी के किस वृक्ष है यहाँ इस जगह पर हमने देखा है कि आ, कुंड भी है यहाँ पर तीन तो कुंड है वो क्या है थोड़ा तो तो उसके बारे में तो? जो कुंडों की बात आती है जब बाबा जी को सुहागा चढ़ा दिया था जो सुहागे के आगे जब रे थे उनके अंगों से रक्त बहने लगा था और उसी टाइम जे यहाँ से जमीन से जल निकलना शुरू हो गया था तीन चार जगह पे कुंड बने हुए हैं और एक गुप्त गंगा बोलते हैं वो भी आज आज चलती जाती है जय गंगा चलती है और जय कुंड जो, जो तीन बने हैं उनका जो नाथ संप्रदाय के ग्रंथों में इनका इतिहास है उनका नाम दर्ज है ब्रह्म कुंड है रुद्र कुंड है विष्णु कुंड है और कुंडों की मानता जय बाबाइ ने सिवा दे रखा है कि इस कुंडों में जो कुछ स्नान करेगा जिनके खाज फोड़ा फिंसी कोड़ मौका ददरी कुष्ठ रोग कई तरह की बीमारी जो है ठीक होगी और जिनके माता बहन के जहाँ संतान की उत्पत्ति नहीं होती है जो संतान वंजित रहते हैं जो इंसान यहाँ आके स्नान करेंगे तो उनके घर में गोद हरी होगी उनके संतान कृपा होगी बाबा का आशीर्वाद जे दिया हुआ है और जे जंगल ऐसे ही हरा भरा रहता है ये एक मानता ये भी है, है। उनको कभी पतझा नहीं आती है और इस जंगल की लकड़ी आज तक कोई नहीं छेड़ता अगर कोई आज भी इनको कोई सेख खानी करता है जंगल के साथ तो उनके दुर्दशा मारी होती है एक दे, देखा गया है कि एक धुना अभी तक स्थापित है यहाँ पर वो क्या है थोड़ा उसके बारे में जो धुणा श्रीनाथ जी का जो सिद्ध बाबा चड़पन नायक का धुना है इसी धुणा बाबा जी ने चेतन करके इसी धुणे में तप करने बैठे थे लगभग सोलह सतरा सो, सो वर्ष पुराना है रात और कभी की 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 इसका कोयला नहीं बनता है, है राख बनती है जो राख भक्तों को प्रसाद में दी जाती है ये चमत्कारी राख लोग दूर दराज से आके अपने आप को भाग्यशाली सुनते है जी बाबा की मानता है ऐसी चटपट बनी चमत्कारी जंगल जिसन देखने दूर दराडे इलाके तो आते ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਇਸ ਆਸਥਾ ਦੇ ਕਾਰਨ ਹੀ ਅੱਜ ਇਹ ਜੰਗਲ ਸੁਰੱਖਿਤ ਹੈ ਪਠਾਨਕੋਟ ਤੋਂ ਜਤਿਨ ਸ਼ਰਮਾ ਨਿਊਜ਼ 18 ਪੰਜਾਬ